بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم، تو کیسے ہو آپ؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آئیے آج پہلے درگاہ شریف کی باہر کا ماحول دکھائیں گے۔ یہ دیکھیے محرم جیسے تیاری شروع ہو گیا، محرم کی تیاری، لوہے کے پلیئر لگا دیا گیا، یعنی جیسے رجب مہینے میں خواجہ صاحب کے عروج ہوتا ہے اور درگاہ بازار میں تیاری ہوتا ہے، سیم ایسی تیاری ہو گیا۔ دیکھ سکتے ہو لوہے کی پلیئر لگایا ہے اور دونوں طرف جنجیر لگائیں گے، دیکھ سکتے ہو ماشاء اللہ عروج کے جیسے تیاری ہے۔ تو آج آپ کو پہلے درگاہ بازار کی ماحول میں آپ کو دکھا رہا ہوں، دیکھ لیجیے کیسے ہے اور کیسی تیاری ہو گیا، دیکھ سکتے ہو آپ۔ اور دو تین دن بعد محرم کی مہینہ آغاز ہو جائیں گے انشاءاللہ، تو اس سے پہلے کا یہ تیاری کیسے ہو رہا ہے دیکھ سکتے ہو آپ۔ ماشاء اللہ پوری درگاہ بازار میں یہ لوہے کا پلیئر لگایا ہے، جیسے خواجہ صاحب کی رجب مہینے میں عروج ہوتا ہے سیم ایسی تیاری چلتا ہے۔ دیکھیے یہ درگاہ بازار کی منظر دیکھ لیجیے آپ۔ آئیے سبحان اللہ، درگاہ بازار سے یہ مین گیٹ دیکھ لیجیے آپ، مین گیٹ کو زیارت کیجیے اور چلیے مین گیٹ سے اندر لے چلتے ہیں آپ کو، اندر کے بھی کیا منظر ہے کتنا زائرین ہے وہ بھی آپ کو دکھا دیتے ہیں۔ اور دو تین دن بعد یہاں پر محرم کی مہینہ آغاز ہوگا انشاءاللہ، تو اس سے پہلے کا یہ تیاری آپ دیکھ سکتے ہو۔ دیکھیے منظر کیسے، آج باہر ہے، آج بار مانے دن ہے، منڈے یعنی سوموار ہے آج۔ یہ دیکھو مین گیٹ کا سامنے چہل پہل کیسا ہے، اور یہاں کا نالی وغیرہ سے بھی صفائی کروایا جا رہا ہے دیکھ سکتے ہو۔ ابھی برسات کا ٹائم بھی ہے اور آج بادل بنا ہوا لیکن برسات نہیں ہے، بوندا بوندی گر رہا ہے، یہاں پر کوئی خاص برسات نہیں ہے، آپ لوگ آرام سے تشریف لے کے آ سکتے ہیں عجبی شریف میں، یہاں پر کسی طرح کوئی دقت نہیں، کوئی باڑھ واڑ کا کوئی مسئلہ نہیں ہے یہاں پر۔ یہ دیکھیے ڈھائی دن کا جھوپڑا تاراگڑھ جانے والا راستہ، اور ادھر سے دیکھیے نالا بازار یعنی ریلوے اسٹیشن سے آنے کا راستہ۔ چلیے مین گیٹ سے اندر لے چلتے آپ کو، آج جرن اتنا خاص نہیں ہے، مین گیٹ سے اندر آیا ہوں لیکن کوئی مین گیٹ میں اتنا بھیڑ بھاڑ نہیں ہے، ارے نوبت خانہ کی گیٹ ہے۔ یہ دیکھیے بلند دروازہ، زیارت کیجیے اور یہاں کی چہل پہل دیکھ لیجیے آپ، اور آئیے یہ دیکھیے اکبری مسجد۔ اور ادھر یہ دیکھیے آپ دو نمبر گیٹ باہر سے آنے جانے کا، اور بلند دروازے کے نیچے تجیہ شریف بنایا جا رہا ہے، دیکھیے تجیہ شریف کو بھی زیارت کر لیجیے تھوڑا سا۔ چلیے آگے چلتے ہیں، بلند دروازے کے نیچے کا چہل پہل دیکھ لیجیے، آج دن ہے منڈے یعنی سوموار۔ یہ دیکھیے چھوٹی دیگ، اور چھوٹی دیگ کے بعد یہاں دیکھیے گنبد شریف بابا کی، سبحان اللہ، دیدار کیجیے، دعائیں مانگ لیجیے۔ اور ادھر یہ دیکھیے بڑی دیگ، اور دونوں دیگ کا بیچ کا یہ منظر، یہاں پر بھی لوہے کا پائپ لگایا گیا ہے، عروج کے جیسے تیاری ہے درگاہ شریف کے اندر بھی دیکھ سکتے ہو۔ آج صبح بوندا بوندی بارش ہوئی ہے، یہ دیکھیں باہر سے آنے جانے کا تین نمبر گیٹ لنگر خانہ گیٹ، یہ لنگر خانہ گیٹ کے اندر آتی ہی آپ کو وضو خانہ آ جاتا ہے، وضو خانہ کا منظر دیکھیے، آج بھی یہاں پر کوئی خاص بھیڑ بھاڑ نہیں ہے دیکھ سکتے ہو آپ۔ یہ پوری وضو خانہ کی منظر دیکھ لیجیے، کیسے لوگ باغ وضو بنا رہے ہیں آج، کتنا بھیڑ ہے یہاں پر دیکھ سکتے ہو۔ یہ دیکھیے بلند دروازہ اندر کی طرف سے، جی، اور یہ ہے سندالی مسجد، اور یہاں پر اما جان کے دربار شریف بھی ہے، زیارت کیجیے اما جان کے دربار شریف۔
और देखिए शंदली मस्जिद के अंदर की मंजर कैसे आज। चलिए आगे चलते हैं आस्था शरीफ की तरफ। देखिए महिला आइए यहाँ से गुम्बद शरीफ ज़ियारत कीजिए आता है नूरी से। और ये देखिए आज आता है नूर के मंजर कैसे कितना ज़ारी यहाँ पर है देख लीजिए। आज ये आता है नूर की मंजर है यानी आज यहाँ की माहौल कैसे है देख सकते हो आप। सोमवार का दिन है मंडे है यहाँ पर कवाली भी गा रहा है देख सकते हो। और आता है नूर में आज भी खास कोई जारी नहीं है यहाँ पर लंबा चौड़ा कतार भी नहीं है। आइए अभी आता है नूर से आस्था शरीफ ज़ियारत कीजिए जहाँ पर फूल चादर पेश की जाता है देख लीजिए मैं जूम करके दिखा रहा हूँ। तो देखिए आता है नूर की आज ये मंजर है आज के लाइन कोई खास नहीं है देख लीजिए आप। अभी मैं फिर से जूम करके दिखा रहा हूँ आपको देख लीजिए ज़ियारत कीजिए दुआएं मांग लीजिए। कहाँ से आए आप लोग? माशाल्लाह तो आता है नूर में हमारे सब्सक्राइबर भी मिल गया। देखिए बम्बई से आया ये लोग हमारे चैनल बम्बई में बैठ के देखते हैं। ये देखिए ये आंटी लोग हमारे चैनल देखते हैं माशाल्लाह तो आज आता है नूर में मिल गया माशाल्लाह। कैसे आंटी बोलते हैं? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। अच्छा रोज देखते हैं मेरे चैनल? हाँ देखते हैं टीवी में आपका। अच्छा माँ देखते हैं माशाल्लाह। चलो आइए आज आप रूबरू ज़ियारत के लिए आए आप? अच्छा आज ही आया तो माशाल्लाह आज ही मुलाकात हो गया देख सकते हो। और मैं आपका अभी आता है नूर का मंजर दिखा रहा हूँ देख लीजिए और जूम करके फिर से दिखा रहा हूँ ज़ियारत कीजिए आस्था शरीफ को। चलिए तो माशाल्लाह अच्छा है आज का दिन अच्छा रहा हमारे सब्सक्राइबर भी मिला है और आपको आता है उसे ज़ियारत भी करवाया हूँ तो माशाल्लाह इस तरह अगर आप भी दरगाह शरीफ आते हैं तो हमसे मुलाकात कर सकते हो माशाल्लाह। तो ये आता है नूर की आज ये मंजर है आप देख सकते हो मैं आपको आगे ले चल रहा हूँ देख लीजिए एक बार दोबारा आता है नूर का मंजर कैसे आज यहाँ पर कितना ज़ारीन है ये आप देख सकते हो जी। ये देखिए आज आता है नूर का ये मंजर है अभी आपको ये पायथी में लेके आ रहा हूँ। ये देखिए पायथी का मंजर कैसे है आज पायथी में कितना ज़ारीन है यहाँ पर भी ज़ारीन कम लग रहा है देख सकते हो। अभी एक दो दिन बाद फिर यहाँ पर ज़ारीन भर जाएगा क्योंकि वो मुहर्रम स्टार्ट होगा ना मुहर्रम में यहाँ पर उरोश जैसे पब्लिक होता है ज़ारीन दूर दूर से मुहर्रम मनाने आते हैं। तो आइए अभी ये पायथी से गुम्बद शरीफ की ज़ियारत कीजिए दुआएं मांगिए। आइए ये देखिए पूरा पायथी का मंजर कैसे यहाँ पर पायथी में कव्वाली भी गा रहा है लोग कव्वाली भी हो रहा है ये देखिए कव्वाली गा रहा है और यहाँ पर कोई खास जारी नाज नहीं है देख सकते हो आप। चलो कव्वाली नहीं सुनाएंगे आपको सीधे पायथी गेट में ले चलते हैं और आस्था से दिखा देते हैं आपको देख लीजिए दुआ मांग लीजिए। सुभान अल्लाह खाली है पायथी में देखिए ज़ियारत कीजिए दुआ मांग लीजिए। सुभान अल्लाह क्या बेहतरीन मंजर है आज जारी नहीं है बिल्कुल क्लियर देख पा रहे हो आप देख लीजिए दुआएं मांग लीजिए। सुभान अल्लाह ये देखिए पायथी से जूम करके दिखा रहा हूँ आप देख लीजिए अच्छे से और दुआएं मांग लीजिए। आज पायथी से आस्था शरीफ वहाँ तक देख रहा है जहाँ पर बैठ के खुदा में हाजत कदम उसी लगवाते हैं वहाँ तक भी देख सकते बिल्कुल देख पा रहे आप क्लियर। ये देखिए अरे एक दो जारीन फिर आ गया सामने नहीं तो जो हजरत कदम उसी लगवाता है उनको भी देख रहा है ये मैं दिखा रहा हूँ आपको जूम करके। ये देखिए यहाँ पर कदम उसी होता है बिल्कुल ये देखिए मैं जहाँ पर कदम उसी होता है बिल्कुल क्लियर देख पा रहे आप माशाल्लाह। ये देखिए सुभान अल्लाह यहाँ पर कदम उसी होता है ये देखिए
जी जी जी, किस तरह कदमोशी करवाया जा रहा है? देखिए, एक खुदा में हजरत ऑलरेडी बैठा हुआ, आपको कदमोशी करवा रहा है, सामने आ गया। हाँ, सुभान अल्लाह, ये देख लीजिए आप। देखिए माशाल्लाह, यहीं पर कदमोशी होता है, आज क्लियर देख पा रहे हैं आपने। खालो साहब के दरबार खाली पाना बहुत मुश्किल है, यहाँ पर कोई ना कोई आ जाता है इंशाल्लाह जाविन। ये देखिए, 3 नंबर गेट के जाने का अंदर रास्ता यहीं से है, ये VIP गेट है, और यहाँ से गुम्बद शरीफ भी ज़ियारत कीजिए आप। ये देखिए, 3 नंबर गेट के अंदर जाने का रास्ता यहीं से है, और यहाँ पर भी ज़ियारत कीजिए आप, दुआ मांग लीजिए। चलिए आगे ले चलते आपको। अभी आपको ले चल रहा हूँ जन्नती दरवाजे के सामने, जन्नती दरवाजे भी ज़ियारत कीजिएगा आप लोग, मैं दिखाऊंगा आपको, आ रहा हूँ वहीं पे। ये देखिए सुभान अल्लाह, जन्नती दरवाजा किस तरह सूखे लोग ज़ियारत कर रहा है देख लीजिए आप, सुभान अल्लाह। ये देखिए, तो मुहर्रम महीना आ रहा, मुहर्रम महीना में ये जन्नती दरवाजा नहीं खुलता है। बहुत सारे लोग के दिमाग में है जो जन्नती दरवाजा खुलता मुहर्रम में नहीं, मुहर्रम में खुलता वो बाबा फर्श पे चिल्ला शरीफ, तो मैं आपको रोज दिखाता हूँ, अभी भी दिखाएंगे। आइए ये देख लीजिए शाहजानी मस्जिद के अंदर की मंजर, आज यहाँ पर कितना जारी नहीं है देख लीजिए आप जी, माशाल्लाह ये देखिए। और आज सुबह सुबह थोड़ा बूंदाबूंदी भी हुई बारिश की, और अभी बादल सा है, लेकिन यहाँ पर खास कोई तेज़ बारिश नहीं है देख सकते हो। अभी दिल्ली में जैसे बाढ़ जैसे डूबा हुआ है, यहाँ पर ऐसे कुछ भी नहीं है। देखिए शाहजहानी मस्जिद से मैंने गुम्बद भी दिखा दिया हूँ आपको, और अभी सीधे चलते आपको लेके आस्था शरीफ के 4 नंबर गेट के सामने, जिस गेट से आप आस्था शरीफ ज़ियारत करके बाहर आते हैं, उस गेट को भी आप देखिए, ज़ियारत कीजिए, दुआ मांग लीजिए, और मंजर कैसा है वो भी आप देख लीजिए, सुभान अल्लाह। ये देखिए आस्था शरीफ के 4 नंबर गेट, देखिए किस तरह ज़ायरीन ज़ियारत करके बाहर आ रहा है, और अब भी इसी गेट से बाहर आते हैं ज़ियारत करके, देखिए माशाल्लाह यहाँ की मंजर कितना बेहतरीन है, कितना खूबसूरत मंजर है देखिए। आइए आगे चलते सीधे बाबा फरीद साहब के चिल्ला शरीफ के सामने, जो बाबा फरीद साहब के चिल्ला खुलेंगे इस मुहर्रम के 4 तारीख को, उस चिल्ला को भी आपको दिखाएंगे अभी। ये देखिए बाबा फरीद साहब के चिल्ला शरीफ देख लीजिए, दुआ मांग लीजिए, यहाँ से मुहर्रम के 4 तारीख को खुलेंगे ये चिल्ला जी। देखिए आज यहाँ पर कोई जारी नहीं है देख सकते हो आप। आइए और ये देखिए अम्माजान के दरबार शरीफ, इधर से जो मशक ढला जाता है इधर से देखिए, यहाँ पर भी खाली है, आज जारी नहीं है देख सकते हो। ये देखिए यहाँ पर बिल्ली किस तरह बैठा हुआ, बिल्ली भी ज़ियारत कर रहा है देखिए, और ये देखिए यहाँ पर मशक ढला जाता है। तो आज के वीडियो में हम यहीं तक फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक दे दीजिए हमें इजाज़त, आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, सतर्क रहिए। जय हिंद, जय भारत, अस्सलाम वालेकुम। आप सबको हुजूर गरीब नमाज की हाजिरी बहुत बहुत मुबारक हो।